Hello, this is Rupinder Syal and welcome to Spartan Tutorials. Today is the third lecture of our online coaching course and today we are going to discuss another very important category of biological molecules and that is lipids. कल के लेक्चर में हमने कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में डिस्कस किया था और आज हम लिपिड्स के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं. सो वी विल डिस्कस लिपिड्स टाइप्स, लिपिड्स फंक्शंस, देयर स्ट्रक्चर्स, वेयर दे आर फाउंड एंड देयर यूजेस एंड देयर फंक्शंस. ओके, सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू ब्रीफली डिस्कस द कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन ऑफ लिपिड्स. लिपिड्स की एक्चुअली एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक ये है कि इसकी कोई भी प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है. वट एवर यू कैन से अबाउट वन कैटेगरी ऑफ लिपिड्स, the other category is almost the exact opposite. The only common defining property of lipids is their insolubility in water. So there is actually sadly no proper definition of a lipid. The only thing is they are a group of compounds which play diverse roles in the cell and they are insoluble in water. But apart from that, they are amphipathic, they are sometimes a little bit polar also, mostly non-polar. They have variety of different structures, some aromatic structures, some straight chain structures. So different types of structures are there, but on the whole, basically there is no concise definition of lipids. Anyhow, we will start with the most basic lipids, and those are fatty acids. These are basically hydrocarbon derivatives. Ye biology mein sabse zyada reduced substances hain. And we will discuss what does that mean when we discuss oxidation and generation of energy. यहाँ पर मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि क्योंकि ये इतने ज़्यादा reduced substances हैं, इतने ज़्यादा carbon and hydrogen rich substances हैं, इसलिए इनकी oxidation से maximum amount of energy निकलती है. So that is about their reduced nature and their connection with energy. Anyhow, the most basic substance in lipids is a fatty acid. These are basically long chain carboxylic acids. Carboxylic acids का जो आपको organic chemistry से थोड़ा सा याद होगा, जो functional group है वो है RCOOH. ये R काफ़ी लंबा भी हो सकता है, it can be a short stretch of carbon atoms basically strung together. But anyway, ये basically इसका carboxylic acid का formula है और basically these are long chain carboxylic acids. यहाँ पे जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है उसमें जो कार्बन है उसको नंबर वन पोजीशन दी जाती है और बाकी चेन लेंथ के अकॉर्डिंग इसका नेम दिया जाता है. सो फॉर एग्जांपल हियर वी हैव 18-1-Δ9, दिस इज ऑक्टाडेकाइनोइक एसिड. बेसिकली मींस this is a long chain carboxylic acid with 18 carbon atoms, one double bond, that is the one means here, and delta 9 is that's where the first double bond is or the only double bond is in this case. Okay, so 18-1-Δ9, this is how fatty acids are named. Aur agar kai zyada kai sare isme double bonds hain to unki position is tarah indicate ki jati hai, jaise 20:5. So this is 20 carbon fatty acids with 5 double bonds or delta ke according 5, 8, 11, 14 and 17. So yahan yahan pe iske double bonds hain. So that is how fatty acids are named. Kai baar hum omega fatty acids ke baare mein bhi sunte hain. So just as a brief side note, omega fatty acids unko kaha jata hai jahan pe hum dusri side se counting shuru karte hain. So this last methyl group, इसको हम ओमेगा कार्बन कह देते हैं. सो इस तरह भी इनकी कई बार नेमिंग की जाती है. जो इंपॉर्टेंट है वो है ओमेगा 3 फैटी एसिड्स एंड ओमेगा 6 फैटी एसिड्स. फॉर एग्जांपल दिस वन, एक्चुअली दिस फैटी एसिड इज एन ओमेगा फैटी एसिड और यहां पे अगर आप देखें तो ये ओमेगा कार्बन है और ये कार्बन नंबर 1, 2 एंड 3. सो थर्ड कार्बन फ्रॉम द ओमेगा साइड हैज अ डबल बॉन्ड, सो दिस इज नेम्ड एज एन ओमेगा 3 फैटी एसिड. सिमिलरली अगर पहला जो डबल बॉन्ड है वो 6 कार्बन पे आए तो उसको ओमेगा 6 फैटी एसिड कहते हैं एंड दे आर कंसिडर्ड एसेंशियल फॉर अवर मेटाबॉलिज्म. जो एसेंशियल फैटी एसिड्स हैं, जस्ट टू नेम दोज आर लाइनोलेइक एसिड. आई डोंट थिंक दे आस्क इट इन CSIR नेट, बट दिस इज एनीवेज इंपॉर्टेंट. लाइनोलेनिक एसिड एंड लाइनोलेइक एसिड्स, these are the two essential fatty acids, only two essential fatty acids. Okay,
सो हियर वी हैव स्ट्रक्चर्स ऑफ फैटी एसिड्स. तो यहां पे ये है 12-0 फैटी एसिड, मतलब कोई डबल बॉन्ड नहीं है. दिस इज नोन एज ए सैचुरेटेड फैटी एसिड, जहां पे सारे बॉन्ड्स जो हैं वो सिंगल बॉन्ड्स हैं. दिस इज नोन एज अ सैचुरेटेड फैटी एसिड. अगर एक भी डबल बॉन्ड आ जाए तो उसको हम कहते हैं अनसैचुरेटेड फैटी एसिड. अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, फॉर एग्जाम्पल यहां पे ये 12-0 फैटी एसिड है, ये 16-0 फैटी एसिड का मॉडल है और ये 18-1 का मॉडल है. 18-1 जस्ट लाइक वी सॉ अर्लियर, इसका मतलब यहां पे डबल बॉन्ड है. सो डबल बॉन्ड होने की वजह से इसमें एक बेंड आ जाता है जिसको हम किंक भी कहते हैं, किंक या बेंड. सो इसके बहुत ज्यादा कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं. जैसे यहां पे आप देख सकते हैं दिस इज 18-0 फैटी एसिड, मतलब 18 कार्बन्स और नो डबल बॉन्ड्स, ऑल सिंगल बॉन्ड्स. यहां पे एक डबल बॉन्ड, यहां पे दो डबल बॉन्ड्स और यहां पे पूरा मोड़ दिया इसको, ये तीन डबल बॉन्ड्स हैं यहां पे. सो 18-1, 18-2, 18-3 एंड सी द इफेक्ट ऑन मेल्टिंग पॉइंट. इसका मेल्टिंग पॉइंट है 69.6, सो ऑलमोस्ट 70 डिग्री सेल्सियस. और बाकियों का जस्ट वन डबल बॉन्ड 13 डिग्री सेल्सियस. मीन्स इट इज ऑलवेज लिक्विड, क्योंकि नॉर्मल रूम टेम्परेचर क्या होता है, अराउंड 25 डिग्री से 30 डिग्री सेल्सियस, समथिंग लाइक दैट. सो दिस विल ऑलवेज बी इन द लिक्विड फॉर्म, ऑलवेज इन द मोल्टन स्टेट. सो दीज आर अवर ऑयल्स. सो ऑयल्स में जो सैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं वो कम होते हैं, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स मीन्स दोज कंटेनिंग डबल बॉन्ड्स वो ज़्यादा होते हैं. ऐसा नहीं है कि उसमें नहीं होते हैं, ज़्यादा होते हैं. सो ऑयल्स यूजली कंटेन अ लॉट ऑफ अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, वेयर एज घी फॉर एग्जाम्पल कंटेन्स अ लॉट ऑफ सैचुरेटेड फैटी एसिड्स, जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है. सो अ लिटल बिट कोल्ड टेम्परेचर विल मेक देम सॉलिड. सो घी, बटर, दे कंटेन लॉट ऑफ सैचुरेटेड फैटी एसिड्स. सो डोंट थिंक कि जो घी है या बटर है उसमें अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स नहीं है, जस्ट उनका प्रपोर्शन ज़्यादा है, मतलब उनका सैचुरेटेड वालों का प्रोपोर्शन ज्यादा है. सो दैट इज द डिफरेंस. एंड बिकॉज ऑफ दिस स्ट्रक्चर द रीजन व्हाई दे हैव वेरी लो मेल्टिंग पॉइंट्स, दीज अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, द रीजन दे हैव वेरी लो मेल्टिंग पॉइंट्स इज बिकॉज कि दे कैन नॉट पैक देमसेल्व्स एफिशिएंटली लाइक सैचुरेटेड फैटी एसिड्स. सो दैट्स व्हाई दे हैव वेरी लो मेल्टिंग पॉइंट. सो यू कैन इमेजिन कि जो सैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं लाइक शोन हियर और ये है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, दे कैन नॉट पैक वेरी टाइटली. ओके, सो इनको बहुत नॉर्मल जो थर्मल फ्लक्चुएशंस होती हैं रूम टेम्परेचर पे वही इनको डिस्टर्ब कर देती हैं. सो दे आर लिक्विड एट रूम टेम्परेचर एज कम्पेयर टू सैचुरेटेड फैटी एसिड्स विच कैन नीटली पैक लाइक दिस एट रूम टेम्परेचर. सो इनको डिस्टर्ब करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. सो इट्स ऑल अबाउट थर्मोडायनेमिक्स. ऑलराइट, द फर्स्ट प्रॉपर कैटेगरी ऑफ लिपिड्स फाउंड इन डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स इज ट्राईसाइल ग्लिसरॉल्स. ट्राईसाइल ग्लिसरॉल्स, यहाँ पे ट्राई का मतलब थ्री, एसाइल मीन्स फैटी एसिड मॉलिक्यूल और ग्लिसरॉल, बिकॉज दे आर डेरिवेटिव्स ऑफ ग्लिसरॉल. ग्लिसरॉल में जो स्ट्रक्चर होता है वो CH2OH, CHOH और CH2OH इस तरह होता है. और यहाँ पे OH की जगह अगर esterification हो जाए और यहाँ पे लॉन्ग लॉन्ग फैटी एसिड मॉलिक्यूल्स अटैच हो जाए, दैट इज कॉल्ड अ ट्राईसाइल ग्लिसरॉल. एंड दिस इज द बेसिक फॉर्म ऑफ स्टोरेज फ्यूल इन ह्यूमंस एज वेल एज अदर मैमल्स. तो जब हम फॉर एग्जाम्पल मेनी टाइम्स वी डिस्कस ट्राईग्लिसराइड्स बढ़ गए हैं जी ब्लड में, तो वी आर टॉकिंग अबाउट ट्राईसाइल ग्लिसरॉल्स. ओके, दैट्स वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट. इसकी हाइड्रोलिसिस करके बेसिकली डिफरेंट ऑर्गन्स जो हैं इनको हाइड्रोलाइज करके इसको मेटाबॉलिक फ्यूल की तरह यूज करते हैं, बट टू मच ऑफ इट सर्कुलेटिंग इन ब्लड इज बैड एंड दैट्स वाई वेरी हाई लेवल्स ऑफ ट्राईसाइल ग्लिसरॉल्स और ट्राईग्लिसराइड्स इज हार्मफुल फॉर आर हेल्थ, स्पेशली कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ. So as I said, they act as energy reserves, especially in mammals and also in plants. Okay, so mammals में जैसे adipocytes होते हैं, जहाँ पे ये staining करके दिखाए हुए हैं. So these are adipocytes or what are known as fat cells present in adipose tissue. So these are actually
सेल्स, और ये जो आपको यहाँ पे छोटे छोटे डॉट दिख रहे हैं पिंक कलर के, दीज आर एक्चुअली द न्यूक्लियाई. तो पूरा जो सेल है दैट इज वाइट, एंड द वाइट इज बेसिकली द फैट पार्ट और द ट्राइसाइल ग्लिसरॉल पार्ट. तो दे आर बेसिकली बैग्स ऑफ ट्राइसाइल ग्लिसरॉल्स. दे आर हाईली मेटाबॉलिकली एक्टिव, बट स्टिल उनका जो मेजर फंक्शन है वो स्टोरेज ऑफ फैट है. सिमिलरली यहाँ पे नीचे वाले फिगर में दिस इज अ कॉटिलिडन सेल, उसका सेक्शन दिखाया गया है. कॉटिलिडन सेल फ्रॉम अरेबिडोप्सिस, ये मॉडल ऑर्गेनिज्म है प्लांट्स में, अरेबिडोप्सिस थेलियाना. ये सरसों की जो फैमिली होती है ब्रासिकेसी उसको बिलोंग करता है. व्हेन वी डिस्कस प्लांट बायोलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल ऑर्गेनिज्म है. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो सेल है बेसिकली, इसमें ये सारा बेसिकली दिस इज ऑल ट्राइसाइल ग्लिसरॉल्स. सो दे प्रोवाइड एनर्जी टू द डेवलपिंग कॉटिलिडन ड्यूरिंग सीड जर्मिनेशन. तो दैट इज द फंक्शन ऑफ दीज ट्राइसाइल ग्लिसरॉल्स. यहाँ पे स्पेशली एक बहुत इंपॉर्टेंट साइकिल चलता है, ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल, थ्रू विच दे आर एबल टू मेक कार्बोहाइड्रेट्स फ्रॉम फैट्स. ओके, सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड वी विल डिस्कस दैट वेरी सून. ऑलराइट, सो मूविंग ऑन फ्रॉम ट्राइसाइल ग्लिसरॉल्स, अनदर फॉर्म ऑफ स्टोरेज. बिफोर दैट, ओके, सो मूविंग ऑन फ्रॉम ट्राइसाइल ग्लिसरॉल्स, जस्ट अ स्मॉल नोट अबाउट लाइपेजेस. दीज आर द एंजाइम्स. Lipases are the enzymes which are present in cotyledons, present along with adipocytes, and present in many, many tissues which use fats as metabolic fuel. These are phospholipases, so they cleave where there is ester bond and other places in the triacylglycerols, and they make these fatty acid molecules available for fuel. Okay, so that's about the lipases, just as a short side note. And now moving on to the next topic, and that is waxes. Waxes भी they play major roles. Actually waxes are storage reserves also, but in case of plankton. But otherwise you are familiar with, for example, beeswax. And waxes are also esters. These are also esters with long chain alcohols and long chain fatty acids. Just like triacyl glycerols are also esters of long chain fatty acids and glycerol, that is the alcohol. Okay, so here we have plankton where they serve as storage fuel. These are a major part of marine ecosystem. So if your research is in marine ecosystems or ocean ecosystems, so definitely very well worth checking out, because they are having huge problems due to climate change and so on. All right, so let's move on. Now we come from storage lipids to the actual very, very important role of lipids, and that is membrane lipids. They form the outer structure of cells, so very, very important. Okay, so इसमें major major जो categories हैं वो हैं, ये है हमारे पास glycerophospholipids. Glycerophospholipids probably the most familiar lipids in mammalian and other eukaryotic cells. Glycerophospholipids. Then we have sphingolipids. Then we have galactolipids, and sphingolipids can be sphingophospholipids and glycosphingolipids, and also we have another small category of archaeal tetraether lipids. These are special type of lipids which are found in archaea, okay, the extremophiles and so on, but totally another domain of life as we all are aware now. Okay, so let's discuss them one by one. First we come to glycerophospholipids, very very important, major components of various mammalian as well as other eukaryotic cells. Yahan pe jo basic architecture hai wo bahut similar hai triacyl glycerol jaisa hi hai, but do glycerol do fatty acid molecules to lage hue hain yahan pe, jaise yahan pe glycerol molecule show kiya hua hai. So this is one fatty acid, this is another fatty acid. Okay, but here we have a charged phosphate molecule along with a side chain substituent. Okay, so this is the structure of glycerophospholipids. Hamare cells, many eukaryotic cells, they extensively use these lipids to make their cell membranes. To ye jo substituent hai, agar wo hydrogen ho, just simple, then it is the simplest form of glycerophospholipid, and that is called the phosphatidic acid. Okay, अगर यहाँ पे इथेनॉल अमीन है, देन वी कॉल इट पी ई और
phosphatidyl ethanol amine. Very, very important and very prevalent glycerophospholipid. Phosphatidyl ethanol amine. Okay, and then we have PC or phosphatidyl choline. Okay, another important one which is negatively charged and very, very important in cell biology and apoptosis is PS or phosphatidyl serine. So this phosphatidyl term is common and this is phosphatidyl serine. So these are various forms of glycerophospholipids. Inki jo composition hai wo har ek cell ke according different hai. Okay, so for example cardiac cells or kidney cells or lung cells unme जो फैटी एसिड जो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड और फैटी एसिड कंपोजिशन है दैट इज रिमार्केबली डिफरेंट और इस पर काफ़ी रिसर्च चल रही है दैट व्हाट इज द फंक्शनल सिग्निफिकेंस ऑफ सच मेम्ब्रेन डाइवर्सिटी के लॉट्स ऑफ इंसाइट्स कमिंग आउट. सो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स का यहाँ पे मॉलिक्यूल एक थोड़ा सा मॉडल दिखाया हुआ है यहाँ पे. दिस इज द कॉलीन पार्ट, दिस इज द फॉस्फेट पार्ट. तो ये काफ़ी नेगेटिवली चार्ज है फॉस्फेट पार्ट. दिस इज द ग्लिसरॉल पार्ट और यहाँ पे साथ में दो फैटी एसिड चेन्स लगी हुई हैं. एक आप देख सकते हैं थोड़ी सी बेंड है. सो दिस इज ऑफ कोर्स अ अनसैचुरेटेड फैटी एसिड. सो देर इज अ लॉट ऑफ वैरायटी हियर अलॉन्ग विथ लाइक विच सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड इज अटैच्ड. और जब हम मेम्ब्रेन बायोलॉजी की बात करेंगे तब इसमें डिस्कस करेंगे कि कैसे बैक्टीरिया जो हैं वो अपनी फैटी एसिड कंपोजिशन कई बार चेंज भी कर लेते हैं मेम्ब्रेन्स की. सो टू अडैप्ट टू लोअर टेम्परेचर्स और हायर टेम्परेचर्स एंड सो ऑन. ऑलराइट, नेक्स्ट वी कम टू गैलेक्टोलिपिड्स. ये कुछ ज़्यादा ही ओ आ गए हैं यहाँ पे. गैलेक्टोलिपिड्स नहीं, गैलेक्टोलिपिड्स. गैलेक्टोलिपिड्स में क्या होता है कि गैलेक्टोज मॉलिक्यूल्स या अदर कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स, सो हेयर वी कैन सी दी इंट्रैक्शन बिटवीन कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स. तो दोज आर अटैच्ड एंड दे सर्व वेरी डिफरेंट फंक्शंस इन प्लांट्स. गैलेक्टोलिपिड्स एंड सल्फोलिपिड्स, उसमें सल्फेट मॉलिक्यूल्स अटैच होते हैं. दीज आर स्पेशली अबंडेंट इन प्लांट लिपिड्स एंड प्लांट सेल मेम्ब्रेन्स. और एक हाइपोथेसिस दिया जाता है कि ये क्यों ज़्यादा अबंडेंट है, बिकॉज फॉस्फेट इज वेरी लिमिटिंग इन प्लांट्स. के फॉस्फेट टू गेट इट फ्रॉम द सॉयल इज एक्सट्रीमली हार्ड एंड इट इज़ एक्सट्रीमली रेयर. सो देर इज़ अ हाइपोथेसिस दैट मे बी और थ्योरी और जस्ट अ कंजेक्चर कि ये इसलिए इवॉल्व हुए क्योंकि फॉस्फेट सॉयल में इतनी होती नहीं है. ओके, एनी हाउ नाउ वी कम टू द अदर काइंड ऑफ वन. Very surprising feature is the archaeal tetraether lipids. These are huge lipids. जब हम lipid bilayer की बात करते हैं और plasma membrane की बात करते हैं तो हम वो बड़ा favorite हमारा diagram है lipid molecules का, fluid mosaic model. तो हम इस तरह draw करते हैं, right? आराम से ये लगे हुए हैं fatty acid molecules and phospholipid molecules. लेकिन ये महाराज इस तरह होते हैं. They can do the whole job of both the sides just with one molecule. So they are very long molecules. This is known as a diphytanil group. Ye isoprene ke bane hote hain. So this is called a diphytanil group. And these are especially found in archaeal lipids. Okay, archaeal tetraether lipids mein hota hai. Aur yahan pe ester bond ki jagah ether bond hota hai, which is even more temperature resistant as compared to ester bond. And the reason might be due to the temperature suitability of these lipids. Okay, so these are called archaeal tetraether lipids. Then we come to the other very complicated and still mysterious category of lipids, first identified by the scientist Johann Tudicum. Aur inhone inka naam basically sphingolipids rakha and they are derived from this alcohol called the sphingosine. और काफ़ी हद तक इनका जो ओवरऑल आर्किटेक्चर है वो ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स जैसा ही है, लेकिन क्योंकि इसका जो फंक्शन है उस टाइम पे उनको भी नहीं पता लगा एंड दे वर वेरी मिस्टीरियस. दे वर फर्स्ट आइसोलेटेड बाय हिम इन ब्रेन टिश्यू. और तो जो स्फिंक्स होता है इजिप्ट में, राइट, दैट मिथिकल क्रिएचर, यानी सिर पता नहीं आदमी का है एंड देन बॉडी लॉयन की है एंड सो ऑन. तो दैट इज़ ऑल्सो ए मिस्ट्री. सो दीज आर ऑल्सो ए मिस्ट्री. तो उसके नाम पर इसका नाम रखा है स्फिंगोलिपिड्स. तो स्फिंगोसिन है ये, दैट इज़ दी अमीनो एल्कोहल, दिस वन. यहाँ पे स्फिंगोसिन है ये. स्ट्रक्चर याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है. प्लीज़ डोंट रिमेंबर एनी स्ट्रक्चर्स फॉर CSIR नेट. कंसेप्चुअल और फैक्चुअल अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपने डायग्राम नहीं बनाने हैं वहाँ पे. इट इज़ मेनली योर टेस्ट ऑफ योर मेमरी एज वेल एज योर एप्लीकेशन. ओके, सो एनी हाउ
तो स्विंगोसीन है, तो कीप दैट इन माइंड. यहाँ पे एक हेड ग्रुप सब्सिट्यूएंट है जस्ट लाइक ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड्स, और यहाँ पे एक फैटी एसिड है, नॉट टू फैटी एसिड्स, ओके, बट स्टिल देयर स्ट्रक्चर इज रिमार्केबली सिमिलर. यहाँ पे जो सब्सिट्यूएंट्स हैं अगर तो हाइड्रोजन है, तो वहाँ पे जो बेसिक ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड है उसका नाम है फॉस्फोलिपिडिक एसिड, यहाँ पे उसका नाम है सीरामाइड. सो सीरामाइड इज काइंड ऑफ द पेरेंट स्विंगोलिपिड फॉर ऑल द स्विंगोलिपिड्स. तो यहाँ पे स्विंगोमाइलिन है जो माइलिन शीथ में काफ़ी अबंडेंट होता है, दैट इज़ द इंसुलेशन कवरिंग अराउंड अवर नर्व सेल्स. तो माइलिन शीथ में स्विंगोमाइलिन इज अ वेरी प्रोमिनेंट स्विंगोलिपिड. इसमें सब्सिट्यूएंट जो होता है वो फॉस्फोकॉलीन होता है. ऑलराइट, देन शुगर्स कैन ऑल्सो बी प्रेजेंट एंड अकॉर्डिंगली दीज आर लेबल्ड एज न्यूट्रल ग्लाइकोलिपिड्स एज वेल एज सेरिब्रोसाइड्स एंड ग्लोबोसाइड्स एंड गैंग्लियोसाइड्स. दीज आर कॉम्प्लिकेटेड स्विंगोलिपिड्स. वी विल डिस्कस देम व्हेन वी विल डिस्कस मेम्ब्रेन बायोलॉजी एंड सेल बायोलॉजी. ऑलराइट, दिस इज कंपेयरिंग द स्ट्रक्चर ऑफ ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड. सो हियर इन दिस केस दिस इज फॉस्फेटिडाइलकोलीन एंड दिस इज स्फिंगोमाइलिन. तो आप देख सकते हैं कि इनके स्ट्रक्चर्स रिमार्केबली सिमिलर हैं, दे आर रिमार्केबली सिमिलर. एंड स्विंगोलिपिड्स ऑल्सो प्ले अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन डिटर्मिनिंग अवर ब्लड ग्रुप एंटीजन्स. तो जो हमारा ओ एंटीजन है, ए एंटीजन है एंड बी एंटीजन, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट आर अटैच टू इट इज दिस स्विंगोलिपिड. और ये जो यहाँ पे शेप्स अटैच्ड हैं, दीज आर डिफरेंट कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स, दीज आर मोनोसैकेराइड्स. सो दीज आर ऑल्सो नोन एज ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स. सो यू कैन इमेजिन कि हाउ इम्पॉर्टेंट दीज आर, राइट? ब्लड ग्रुप्स फर्स्ट आइडेंटिफाइड बाय कार्ल लैंडस्टीनर, अदरवाइज इट वॉज बेसिकली अ वेरी हिट और मिस चांस ऑफ ट्रांसफ्यूजन ऑफ ब्लड, बट आफ्टर डिस्कवरी ऑफ ब्लड ग्रुप्स इट बिकेम एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर साइंस. ऑलराइट, ओके, स्टेरॉल्स, ये स्ट्रक्चरल लिपिड्स तो हैं लेकिन ये उस कैटेगरी में फिट नहीं होते हैं ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स और स्टेरॉल्स, क्योंकि इनका जो मेन बैकबोन है वो ये एक एरोमेटिक रिंग की चेन है पूरी, इसको हम कहते हैं स्टेरॉयड न्यूक्लियस. तो दीज आर स्टेरॉल्स और स्टेरॉयड्स, राइट? स्टेरॉयड्स विच यू हियर वेन एवर देर आर ओलंपिक्स और एनी अदर स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन, क्योंकि इनकी डोपिंग और अब्यूज़ में, ड्रग अब्यूज़ में काफ़ी यूज़ होता है. सो दे आर वेरी यूजफुल एंड कॉन्ट्रोवर्शियल सब्सटेंसेज एनी हाउ. तो दे आर वेरी एम्फीपैथिक बिकॉज दे कंटेन दिस हाइड्रोफोबिक कोर, बट दे ऑल्सो कंटेन सम पोलर ग्रुप्स लाइक ओ एच ग्रुप. ओ एच बिकॉज ऑफ इट्स इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ऑक्सीजन, इट पुल्स इलेक्ट्रॉन डेंसिटी टूवर्ड्स इट सेल्फ एंड क्रिएट्स पोलैरिटी. सो दे आर एम्फीपैथिक, सो दे आर हैविंग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बोथ पोलर एंड नॉन पोलर सब्सटेंसेज. सो वन इंपॉर्टेंट स्टेरॉल इज टोरोकोलिक एसिड. This is, by the way, structure of cholesterol, the most important sterol present in biological membranes. So, इसके कारण actually it provides a lot of rigidity to the cell membrane. Okay, taurocholic acid or bile acid is a molecule derived from cholesterol. So, this is bile acid and it acts as a detergent, kind of a detergent during our lipid digestion. तो जब हम lipids खाते हैं, कोई भी fat वाली चीज़ खाते हैं, so those fat molecules are broken up into small pieces by the help of bile acid. It acts as a detergent, or we can say it acts as an emulsifier. Okay, it breaks up into small pieces so that lipases जो हैं, जो हमने enzymes अभी discuss किए, वो इसको access कर सकें और उसको basically तोड़ सकें, उसको break down कर सकें. Sterol से कई steroid hormones भी बनते हैं, जैसे मैंने कहा कि they are also abused in doping and all, but still very very useful part of our physiology. Testosterone, cortisol, prednisolone, these are actually medicines. Okay, prednisone and prednisolone, these are anti-asthmatic medicines. So when there is difficulty in breathing due to an allergic reaction or due to asthma, these are given. Aldosterone and cortisol, these are hormones similar to beta estradiol and testosterone. These are all steroid hormones. So very very important roles do they play in our physiology. And also many vitamins, they are vitamin A, E,
K and D. Vitamin D is actually pretty interesting because it is both a vitamin and it is also a hormone precursor, plays an important variety of roles. Also, vitamin A is connected to retinoic acid, which also acts as a signaling substance, hugely important when we discuss, for example, limb development. And finally, not only they are part of as our reserve foods, as well as our cell membrane structures, but they are also playing very important roles in cell signaling. Many lipids, for example, these three classes, prostaglandins, thromboxanes, and leukotrienes, play a wide variety of roles in inflammation, blood clotting, right, and controlling pain and so on. So they are derived from arachidonic acid, this huge fatty acid, arachidonic acid. Yahan se derived hai. They actually act as mediators of pain also. So whenever we feel pain, actually many of these substances are released. Aur agar hum inko stop kar sakein, for example, these drugs called NSAIDs, which are non-steroidal anti-inflammatory drugs. तो ये पेन किलर्स हैं, तो ये इस पाथवे को टारगेट करते हैं, जैसे कि एस्पिरिन एंड आइबुप्रोफेन. ये बेसिकली इन सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स को बनने से रोकते हैं. तो यहां पे जो क्रॉस दिखाया हुआ है, दिस इज बेसिकली दीज ड्रग्स ब्लॉकिंग देयर सिंथेसिस. ओके, ये पहली बार तीन साइंटिस्ट्स, स्यून बर्गस्ट्रॉम, बेंक्ट सैमुअलसन और जॉन वेन, इन्होंने शो किया था कि जो NSAIDs ड्रग्स हैं, एस्पिरिन, आइबुप्रोफेन, एक्चुअली एस्पिरिन इज वेरी वेरी वाइडली नोन एंड वेरी मच नोन फ्रॉम द प्री, नॉट प्री हिस्टोरिक टाइम्स बट प्रीटी ओल्ड टाइम्स, कि ये पेन रिलीवर का काम करती है. बट वी डिड नॉट नो हाउ. इट वॉज ओनली आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ दिस पाथवेज दैट वी नो दैट दे एक्चुअली ब्लॉक द एक्शन ऑफ दिस एंजाइम कॉल्ड प्रोस्टाग्लैंडिन H2 सिंथेज. इसका एक कॉमन नाम और भी है, साइक्लोऑक्सीजनेज. इस एंजाइम को ये ड्रग्स ब्लॉक करती हैं. ओके, सो साइक्लोऑक्सीजनेज और कॉक्स, तो इन ड्रग्स को कॉक्स इनहिबिटर्स भी कहा जाता है. एंड फॉर देयर डिस्कवरीज दे वर अवॉर्डेड द नोबेल प्राइज इन फिजियोलॉजी और मेडिसिन 1982. ओके, होपफुली सम ऑफ यू विल ऑल्सो डिवेलप वेरी फैसिनेटिंग रिसर्च एंड विन द नोबेल प्राइज. सो ऑन दैट पॉजिटिव नोट, लेट मी स्टॉप हियर. We will discuss amino acids and proteins in tomorrow's lecture. See you then. Take care. Bye-bye.